बहुत समय पहले एक घने जंगल में एक बाघ और एक छोटी बिल्ली रहते थे। बिल्ली बड़ी नटखट थी, दिन भर खेलती और म्याऊं म्याऊं करती रहती। वहीं बाघ जंगल का राजा था, ताकतवर और शान से भरा हुआ। वहीं बाघ जंगल का राजा था, ताकतवर और शान से भरा हुआ। बिल्ली डरकर एक पेड़ पर चढ़ जाती है। बाघ नीचे से देखता है और सोचता है, अरे ये छोटी सी बिल्ली इतनी तेज चढ़ गई और मैं नहीं चढ़ सकता।